পূর্ব নির্ধারিত সফরসূচি থাকলেও খারাপ আবহাওয়ার কারণে প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী আজ সিকিমে যেতে পারেননি বাগডোগরা থেকে সিকিমে ভার্চুয়াল ভাষণ দেন তিনি সিকিম গঠনের স্বর্ণ অনুষ্ঠানে একগুচ্ছ প্রকল্পের উদ্বোধন করেন তিনি প্রধানমন্ত্রী তার ভাষণে বলেন অপারেশন সিঁদুরের পরে ভারত এখন অনেক বেশি ঐক্যবদ্ধ রাষ্ট্র হয়ে উঠেছে आज पूरी दुनिया देख रही है कि भारत पहले से कहीं ज्यादा एकजुट है हमने एकजुट होकर आतंकियों और उनके सरपरस्तों को साफ संदेश दिया है उन्हें हमारे बेटियों के माथे से सिंदूर पहुंचकर उनका जीना हराम कर दिया हमने आतंकियों को ऑपरेशन सिंदूर से करारा जवाब दिया है साथियों आतंकी अड्डे तबाह होने से बौखलाकर पाकिस्तान ने हमारे नागरिकों और सैनिकों पर हमले की कोशिश की लेकिन उसमें भी पाकिस्तान की पोल ही खुल गई और हमने उनके कई एयरबेस को तबाह करके दिखा दिया कि भारत कब क्या कर सकता है